नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य कृष्णदेव वर्ल्ड वेलफेयर मिशन दिल्ली से। आज आपको मैं विशेष प्राणायाम बताने जा रहा हूं जो कफ एंड कोल्ड के लिए, सर्दी जुकाम के लिए और खांसी इत्यादि के लिए है। ये अस्थमा के लिए, माइग्रेन के लिए और भी अनेकों व्याधियों से आपको मुक्ति दिलाने के लिए एक सहज प्राणायाम। ये दिखने में कई बार अनुलोम विलोम की तरह ही लगता है, लेकिन अनुलोम विलोम परिवार की ही ये एक विधि है प्राणायाम की, लेकिन अनुलोम विलोम से अलग है। इसको कहते हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य अर्थात दाहिनी नासिका, चंद्र अर्थात वाई नासिका, इसको ईरा और पिंगला भी कहा गया। आज आपको मैं दो विधियां बता रहा हूं, एक सूर्य भेदी और एक सूर्य अनुलोम। सूर्य भेदी अर्थात दाहिनी नासिका से श्वास लेना, बाईं से खाली करना, 2 मिनट, 3 मिनट या 5 मिनट। इससे सर्दी जुकाम, कफ, खांसी इत्यादि ठीक हो जाता है। जड़ से उतना ही नहीं, आपके भीतर एक सहजता आती है, स्थिरता आती है, ऊर्जा आती है, थकान मिटती है। आइए शुरुआत करते हैं। शास्त्रों में बहुत सारी विधियां बताई गई है। अलग अलग योग परंपरा में उंगलियों के रखने की अलग अलग विधियां हैं। उसमें बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं आपको बहुत ही सहज विधि बता रहा हूं उंगली की, जो आप कभी भूलेंगे नहीं। शुरुआत में आप दाहिने हाथ का प्रयोग कर सकते हैं। अंगूठे को तीनों उंगलियों से दबा दीजिए। पहली उंगली फ्री है। अब बाईं नासिका को दबाएं और दाहिने से सांस भरे पूरा 3 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट, जितनी सहजता से लॉन्ग और डीपर ब्रेथ आप ले सके। पूरा श्वास भरें और फिर बाईं नासिका से खाली कर दें। हर एक बार हम यही प्रयोग करेंगे। दाहिने से सांस लेंगे, बाएं से खाली करेंगे। एवरेज औसतन 3 से 5 सेकंड में सांस भरना और 5 से 7 सेकंड में सांस खाली करना। ये थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है, हर एक व्यक्ति की सांसों की क्षमता अलग अलग है। जबरदस्ती नहीं करना है, सहजता पूर्वक अपने शरीर का सम्मान करते हुए, अपना ध्यान रखते हुए। मैंने कहा हर एक बार केवल आपको दाहिनी नासिका से सांस लेनी है और बाईं नासिका से श्वास खाली करनी है। ये प्रयोग आप 1 हफ्ते तक कीजिए। आप सुबह शाम दोनों समय कर सकते हैं। बहुत इससे आपकी खांसी, सर्दी जुकाम, कफ, अस्थमा इत्यादि तो ठीक होगी ही होगी। आपकी इम्यूनिटी भी बहुत स्ट्रांग होगी, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो बहुत स्ट्रांग होगी। तो इसे आप जरूर करें। साथ ही मैं एक दूसरा उपाय भी आपको बता रहा हूं, दूसरी प्राणायाम की विधि, उसको बोलते हैं सूर्य अनुलोम। सूर्य अनुलोम अर्थात बाईं नासिका को ऐसे ही अंगूठे को तीनों उंगली से दबाएं। पहली उंगली को फ्री रखें। बायां या दाहिना हाथ आप कोई भी प्रयोग कर सकते हैं। बाईं नासिका पे नासिका को बंद करें, उंगलियां ऐसे रखकर। कई लोग बहुत तेज ऐसे टेढ़ा कर देते नाक को, आवश्यकता नहीं है। आराम से यहां रखें, ये नासिका बंद हो गई। दूसरी इस विधि में, सूर्य अनुलोम में, केवल दाहिनी नासिका से ही सांस लेनी है और दाहिनी नासिका से ही श्वास बाहर भी करनी है। लॉन्ग और डीपर ब्रेथ, स्थिरता पूर्वक श्वास भरना है और पूरे फेफड़े में श्वास भरते हुए फिर उसे खाली करना है।
तो आपने देखा, केवल दाहिनी नासिका से स्थिरतापूर्वक श्वास भरना और दाहिनी नासिका से ही श्वास खाली करना। ये भी सर्दी, जुकाम, कफ, अस्थमा, साइनस इत्यादि के लिए बहुत बहुत लाभकारी साधना है। विशेष रूप से जिनको ठंड बहुत लगती है, तो ठंड से बचने के लिए भी ये बहुत ही सुंदर और सहज प्राणायाम है। इसे प्रतिदिन आप 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट से लेकर 15 मिनट भी कर सकते हैं। बहुत बहुत लाभकारी है। आप खुद भी करें, दूसरों को भी बताएं और इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं।